अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं तारिक 99 टीवी। कुछ देर पहले बारिश हुआ है तो उसमें बर्फ़बारी का भी इम्कान हुआ है, तो आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि बर्फ़बारी पड़ी है, मतलब इससे कुछ फसलों का भी नुकसान हुआ होगा। हाँ जी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, अच्छा लगे तो। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करना।